मित्रों, जिन भाई बहनों को भयंकर खांसी आ रही हो और कफ भी आ रहा हो, बलगम आती हो, सुबह सुबह बहुत ज़्यादा बलगम आती हो और उनको सांस लेने में परेशानी होती हो, तो एक बार फिर बता देता हूँ, जिन भाई बहनों को भयंकर खांसी होती हो सुबह सुबह और जिनकी छाती बलगम और कफ से भर गई हो, ऐसे लोगों के लिए, ऐसे मेरे मित्रों के लिए मैं एक सीधा साधा सरल उपाय केवल एक दिन का बताने जा रहा हूँ। ये देख लें मित्रों, ये है बबूल, देसी बबूल है। बबूल कई तरह के होते हैं, जिसमें एक विलायती बबूल भी होता है, उसका प्रयोग नहीं करना है। केवल इस तरह से इसकी पत्तियां होती हैं, तो कोमल पत्तियों को 10 ग्राम की मात्रा में ले लें। इस तरह से कोमल पत्तियों को 10 ग्राम लेके सुबह सुबह पानी से धोने के बाद में खा लें और ऊपर से 200 ml गर्म पानी पी लें। केवल एक दिन के सेवन मात्र से ही भयंकर से भयंकर खांसी चली जाएगी और जो छाती में, जो चेस्ट में कफ भरा है, बलगम भरा है, वो एक दिन के प्रयोग से बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये प्रयोग करने के 1.5 घंटे बाद आप कोई चाय पानी ले सकते हैं। तो मित्रों, ये मैं आपको बबूल दिखा रहा हूँ, ऊपर फूल लगे हैं, ऊपर इसकी फलियाँ भी हैं और गांव का बच्चा बच्चा इसको जानता है। ये है बबूल, जिसकी हमारे पूर्वज दातुन करते आए हैं। तो एक बार फिर दिखा देता हूँ। इस तरह की कोमल पत्तियाँ लेनी हैं। ये कोमल पत्तियाँ लेंगे 10 ग्राम के करीब और 200 ml गर्म पानी से सुबह सुबह खाली पेट खा लें, चबा चबा के खा लें और पानी पी लें। 1.5 घंटे तक कुछ नहीं खाएंगे तो भयंकर से भयंकर खांसी और छाती में भरा हुआ बलगम निकल जाएगा। मित्रों, ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ नमस्कार। नेत्रपाल दुर्गादास कुशवाहा, कल्याण।